हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ लॉन वॉल हेडशॉट में। तो मैंने डेजर्ट ले लिए गाइस। आप लोगों ने चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें। गाइस आगे जाते हैं, इसको डेजर्ट का जलवा दिखाते हैं। गाइस जा रहे हैं ये देख सकते हैं गाइस आप लोग। यार बाहर निकल नहीं रहा, बाहर निकल, जल्दी कर यार, निकल ना यार। ये यार नहीं लगा यार गाइस, क्या हो रहा है यार, मिस हो रहा है यार। ओ यार लग ही नहीं रहा यार, लग जाना यार, ये लग गए यार। गाइस कैसे हेडशॉट लगा इसको। मेहताब गेमर नाम है गाइस, सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। तो गाइस फिर से दूसरे राउंड में आ चुके हैं, जाते हैं आगे। इसको हेडशॉट देते हैं डेजर्ट का। बाहर निकल जरा सा, इसको तुझे डेजर्ट का जलवा दिखाऊं। गाइस ये लग ही नहीं रहा इसको यार, लग जाना, लग जा यार। गाइस लग ही नहीं रहा यार, लगना, ये लगा यार। यार ये फिस्ट का वो कर रहे, इतना साइम नहीं है, बैठ के मारता हूँ इसको, ये लगा है। देखा ना गाइस, मैंने जब बोला कि बैठ कर मारता हूँ तो कैसे लगा है। तो गाइस तीसरा राउंड आ चुका है। तो गाइस अभी वो बंदूकें ले रहे, M187 ले रहे हो, चलो क्या बात है। इसको भी M187 लेते हैं, जाते हैं आगे। गाइस ये निकल नहीं रहा कैंपर का बच्चा, चलो जाते हैं हम खुद ही यार। चलो यार गाइस निकल, इधर छुपा हुआ है, ये ले यार। ओ डैमेज दिए मुझे हेडशॉट थोड़ा सा, लेकिन यार ये लग नहीं रहा। ओ थोड़ा लगे गाइस। ओ मेडिकेट लगा रहे, ओए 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 गाइस लगे, मारा क्यों नहीं, अरे मारा क्यों नहीं। अच्छा गाइस मेरा इंटरनेट कम है यार। गाइस यार मेरा इंटरनेट कम था थोड़ा सा यार, क्या हुआ यार, अभी मर जाता ये। चलो गाइस मारने की कोशिश करते, वो मेडिकेट लगा रहे। ओ यार मार मार जल्दी कर, ठहर मारता हूँ गाइस। ओ यार बॉडी लाग रहे यार, हेडशॉट का है। अभी लगेगा, अभी इसको छोड़ूंगा नहीं, गुस्सा दिला दिया इसने। इसको आने दे, जरा सा आने दे, इधर आ जा यार, कंटेनरों में यार घुस रहे। ये मार गए, थोड़े से HP का रहता था गाइस, बार ही सही नहीं आ रहा था। गाइस चौथा राउंड आ चुका है गाइस, फिर से M187 के साथ इसको जलवा दिखाते हैं मेहताब दरिंदा। जाते हैं सामने। आप लोगों ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पे नए हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें गाइस, शेयर भी करें ज़्यादा से ज़्यादा। चलो गाइस फिर वहाँ पर छुपा हुए जाते हैं। ओ यार 53 का गले, ये पैक क्यों करते हैं यार, ये फेंक लेता हूँ, ये निकलना यार। गाइस मारता हूँ, जल्दी कर रे, जल्दी कर यार, लग नहीं रहा गाइस, अभी लगेगा, ये लग गए। देखो गाइस मेरे मुंह में जादू, जब भी मैं बोलता हूँ लगेगा तो लगता ही है। हाँ चलो गाइस पांचवा राउंड है, आखिरी है, फाइनल है। जाते हैं एक्समेट विंचेस्टर लिए मैंने, और MP40। इसको विंचेस्टर का जलवा दिखाते हैं गाइस, विंचेस्टर का जलवा, किस चीज का, विंचेस्टर। ये मूवमेंट चेक कर, मूवमेंट।
गाइस जाते हैं सामने रशी कर देते हैं। छोड़ो गाइस, मरे तो क्या हुआ। ओ डैमेज दिया। बंदा गुस्से में आ गया। मर गया गाइस। मरा गाइस, मरा। मैं एचपी फुल करता हूँ। ठहरो गाइस, मरा। जल्दी करो, चलो इधर थोड़ा सा इधर मेडिकेट लगाते इधर। वो आ गया। ओ गाइस यार, उसको मैंने 77 के भी मारा। ओ गाइस, कितना सा रहते हैं यार। बस मुझे गुस्सा इसने दिला दिया। मोड जो इसने दिखाया ना, गुस्सा आ गया। ये मूवमेंट चेक कर। ये ले मूवमेंट ले। तू तो जा मूवमेंट ले यहाँ। ओ किधर घुस गए। चलो गाइस, विंचेस्टर का हेडशॉट इसको देते हैं। विंचेस्टर का 12। ओ ये स्कोप क्यों खुल गया। 12 जरा सा 12। ये यार लग नहीं रहा यार। 12। ये ले विंचेस्टर का हेडशॉट। गाइस, आप लोग को हेडशॉट अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लॉन्ग हेडशॉट के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज। ख्याल रखें अपना। गुड बाय।